हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नितिन शर्मा और मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल नितिन शर्मा व्लॉग पे। आज हम बात करेंगे जूनियर कफ सिरप के बारे में। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाऊँ वह सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए बात करते हैं ऑस्ट्रो जूनियर कफ सिरप के बारे में कि ये किन किन चीज़ों में काम करती है और ये आपको किस प्रकार बेनिफिट देगी। ऑस्ट्रो कफ सिरप एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो 100% आयुर्वेदिक है, जिसके अंदर स्टेरॉइड्स की मात्रा बिल्कुल नहीं मिलाई गई है। आप अगर और कोई दूसरी कफ सिरप लेते हैं तो उसके अंदर थोड़ी बहुत स्टेरॉइड्स की मात्रा रहती है, जिस वजह से आपका बेबी पूरी तरह से आंखें खुली रहती है और उसको बार बार नींद आती है। वह नींद उसको ऑटोमेटिकली सिर्फ स्टेरॉइड्स की वजह से आती है जो उस कफ सिरप के अंदर होती है। मगर ऑस्ट्रो कफ सिरप एक 100% आयुर्वेदिक कफ सिरप है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसी जड़ी बूटियाँ मिली हुई है जो आपकी कफ को तुरंत ही राहत देगी। जो मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर क्या क्या चीज़ मिली हुई है। तुलसी, मुलट्ठी, बेड़ा, पीपली, सोंठ, काली मिर्च और हनी। इसी प्रकार की इसके अंदर कुछ और ऐसी जड़ी बूटियाँ मिली हुई है जो मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि आप जब इसे लेंगे तो आप इसके इंडिकेशन खुद ही पढ़ लीजिएगा। और ये मात्र आपको 60 रुपीज़ के अंदर ही मिल जाएगी, जो ऑस्ट्रो लैब कंपनी द्वारा बनाया जाता है। जूनियर कफ सिरप ऑस्ट्रो का ये एकदम ही पावरफुल कफ सिरप है। आपको इसको लेते ही बच्चे की जो बेबी है आपका बिल्कुल खांसी के अंदर तुरंत आराम करेगा। और इसको चाहे छोटा बेबी हो आपका या 5 साल से नीचे जो भी बच्चा हो उसको आप आराम से दे सकते हैं बिना कोई परेशानी के और बिना कोई डॉक्टर के परामर्श से, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक है तो इसका कोई जल्दी से साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। और इसको लेने से पहले एक बार इसको ज़रूर हिला लें अच्छे से, ताकि जो इसके इंग्रेडिएंट्स है वो अच्छे से मिक्सअप हो जाए। और छोटे बच्चे जो होते हैं बेबी, उनको आधी चम्मच 2 से 3 बार दिन में आपको देनी होती है। और जो 5 साल से नीचे के बच्चे होते हैं उनको दिन में 3 बार 1-1 चम्मच देनी होती है। और आप देखेंगे कि आपके बच्चों की खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और एक बात और है इसके अंदर कि आप अगर अपने बच्चों को ये ऑस्ट्रो का कफ सिरप जूनियर वाला पिलाते हैं तो आपके बच्चे जल्दी से फटाफट पी लेंगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो कफ सिरप होते हैं वो थोड़ा कड़वा होता है, जिस वजह से जो बच्चे होते हैं वो पी नहीं पाते इतनी जल्दी। मगर ऑस्ट्रो का ये कफ सिरप जो जूनियर वाला है बिल्कुल ही अच्छा है और इसका जो फ्लेवर है वो भी मीठा फ्लेवर है, क्योंकि इसके अंदर तुलसी और हनी मिला हुआ है, तो जिस वजह से इसके अंदर जो कड़वाहट होगी वो भी कम होगी। मगर जो इसका इफेक्ट होगा वो 100% इफेक्ट होगा और आपके बच्चों को इसका पीते के साथ ही आपके सामने इसके रिजल्ट होंगे और बिल्कुल खांसी अच्छे से ठीक हो जाएगी। और ऑस्ट्रो कफ सिरप आप किसी भी केमिस्ट शॉप पे या फिर किसी भी देसी दवाई की दुकान पे ले सकते हैं। अगर किसी कारणवश वो आपके नज़दीकी स्टोर पे ना मिले तो आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन भी आपको ये सेम रेट के अंदर ही मिलेगी, 60 रुपीज़ के अंदर। हो सकता है कि जब आप इसको ऑर्डर करें तो आपको डिलीवरी चार्ज देने पड़े, मगर इसमें कोई खराबी भी नहीं है कि अगर आपको घर बैठे अगर कोई अच्छी ऑस्ट्रो कंपनी द्वारा बनाई गई अच्छी कफ सिरप मिल रही है तो आप इसके आराम से पे कर सकते हैं, वो भी घर बैठे बैठे। तो उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सहमत हुए होंगे। मेरी और दूसरी यूट्यूब वीडियो को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे ज़रूर विजिट करें और हमारी दूसरी यूट्यूब वीडियो भी देखें। और मैं आपसे एक ये ओपिनियन भी चाहूँगा कि अगर आपको किसी और टॉपिक के ऊपर या फिर किसी देसी दवाई के ऊपर कोई भी जानकारी चाहिए हो तो प्लीज़ हमें एक बारी ज़रूर कमेंट करें और मैं कोशिश करूँगा कि आपके उस टॉपिक के ऊपर या फिर उस देसी दवाई की पूरी जानकारी आपको दे सकूँ। और अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाऊं वह सबसे पहले आप तक पहुंचे। मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। थैंक्स, बाय बाय, आपका दिन मंगलमय हो।